like to invite the panel here. Before that, I'd like to introduce my own self. I'm Hema Khatri. I am the director of Rubaru and one of the three co-founders. And Rubaru is an organization that works with young people to build their leadership skills, to build an understanding of social issues that are relevant to the world around us, and to build that connection between that self, self-awareness, and the society around us. We have been in Hyderabad for the last 4 years now, and we've worked with more than 6,000 young people. And Manu has been very, very supportive of all that we have done, and Shahida ma'am has given us incredible amount of support and motivation to keep working in the direction that we are working right now. So now I would like to invite our first panelist, Ms. Asia Shirvani, who is an organizational effectiveness, diversity, and inclusion professional, who has worked for over 18 years in education, as well as IT, telecom, retail, film, entertainment, and social sector organizations. She has supported and led fairly large change management and culture building initiatives. Ms. Shirvani feels strongly about diversity and inclusion and has facilitated several experiential workshops aiming at helping the participants to rethink fundamentals, introspect, nurture curiosity, and challenge prejudices. She has worked in creation as well as implementation of anti-sexual harassment policies and is a member of various committees which aim to resolve employee grievances. She is the external expert member on several internal complaints committees as well as anti-sexual harassment committees. Welcome, Asia. Our next panelist today is Ms. Rubina Nafis Fatima, who is the founder, president, and director of Safa. Safa Society has trained 900 young people on computer education and conversational English. Safa is currently operating in 6 centers in urban slums in Hyderabad and Bidar. Rubina's vision is to replicate the existing model in similar target areas by collaborating with other NGO partners in the coming years. The belief in collaborative work for different issues plaguing a community is the key to a well-developed community. Ms. Fatima has been awarded Sadhguru Gyananand Fellowship in March 2010 in Social Entrepreneurship for Women and the Digital Women Award in the Social Enterprise category in 2015. Welcome, Ms. Fatima. Our next panelist is Dr. Purnima Nagaraj. She has been a mental health professional and psychotherapist, counselor, motivational speaker, and teacher since 25 years. She has a diploma in psychiatry and a master's degree in counseling psychotherapy and postdoctoral training from UK. She founded Dhriti Wellness Center in 2009 with a mission to provide holistic empowerment and wellness along with quality mental health support. She has made several media appearances to increase awareness and reduce stigma around mental health. She's a resource person for Bharosa, a women's crisis center run by Telangana City Police and She Teams. A regular columnist with Inadu since 22 years, Dr. Nagaraj has hosted a show called Life is Beautiful, a talk show on social empowerment. Please welcome, ma'am. Our next panelist is Mr. Amirullah Khan, who is a developmental economist with a special interest in trade, health, and education. He joined the Indian Civil Service in 1993 batch, after which he worked with the Ministry of Finance, Government of India, and the UNDP at Project Large. He then took over as executive director and editor of Encyclopedia Britannica India. Amir was also the founder vice chancellor of the local university in Saharanpur, UP, and a member of the governing body of the Presidency University in Bangalore. Amirullah has also served as deputy director and senior policy advisor at the Bill and Melinda Gates Foundation. He is now a member of the Sudhir Commission of the Government of Telangana. He also has consulted with the World Bank, CII, Planning Commission, and USAID. He has worked on various development issues and written a number of papers and books. Welcome. Our last panelist for the day is Dr. Farzana Khan, who is the head of programs for Operation Peacemaker in My Choices Foundation.
Farzana has a doctorate in political science with gold medal and PG diploma in human rights, and has an experience of 10 years of working with various women's and human rights organizations in India. Her field of expertise encompasses constitutional and legal frameworks as well as the international human rights mechanisms. Her professional and academic interests include gender patriarchy, identity-based violence, and laws related to women and children. She has been associated with Operation Peacemaker from My Choice Foundation since 2014, and she is a mentoring counselor or peacemaker and providing legal guidance to cases of domestic violence and child sexual abuse. She's also a part of the national level advocacy efforts to ensure effective implementation of Domestic Violence Act across the country. So welcome. I would like to welcome all the panelists here with an applaud. To begin the panel today, I think the relevance of this issue, of public spaces and how gender vulnerability works in the world around us, in our society, I think I would like to begin with a question with Ms. Rubina around how, jab hum gender ki, main thoda sa Hindi aur English mein milke baat karungi so that sab ek saath rahein is conversation mein. So, main aapse sabse pehle puchna chahungi ki jab hum gender norms ki baat karte hain, kis tarah se hamare aaspaas jo socialization processes hain, kis tarah se boys ke liye aur girls ke liye alag alag tarah ke rules banaye jate hain society mein. क्या ये जो रूल्स हैं या ये सोशलाइजेशन प्रोसेसेस हैं जेंडर नॉर्म्स को और पुख्ता करते हैं और किस तरह से करते हैं एक और सवाल जो मेरा इस बारे में है कि औरतों के अंदर बहुत ज़्यादा डर पैदा हो जाता है इन जेंडर नॉर्म्स की वजह से किस तरह से ये डर उनको अपने आसपास की दुनिया को एक्सपीरियंस करने में मदद करता है या रोकता है और किस तरह से पब्लिक स्पेसेस में उनको और ज़्यादा वल्नरेबल बनाता है। Assalamualaikum and good afternoon to all and thanks for inviting us over here to speak on this very important topic and I found the topic very interesting when Shahida ji called me up and said case पे बात करना है तो I found it really interesting because we are talking a whole lot of different topics on women and security and safety. But, vulnerability in public spaces is something which probably it's, I found it a slightly newer topic and a unique way of handling things. As you're talking about public spaces and gender vulnerability, recently I was on the jury for a hackathon. मतलब triple IITs or IIT colleges का एक hackathon अरेंज किए थे, जिसमें कि technological जो development है, उसको link कर रहे थे apps से. तो उसमें जो लोग पार्टिसिपेट कर रहे थे, they were supposed to be creating apps for women, men and safety. And I got 25 entries. 25 entries में से 23 entries ऐसे थे जो सिर्फ women safety के बारे में थे कि मतलब अगर ये app है, इसको आप दबाएंगे तो SOS call जाएगा. ये app है, अगर आप गांव में भी हैं, इसको दबाएंगे तो कहीं पर police control room में वो जाएगा. तो I was really I'm not exactly surprised, but मतलब हालत ये है कि it's all the time about औरतों की security कहाँ पे है, औरतों की security कहाँ है. So I will in the gender I will talk about the women now, and even in the women I would talk about the Muslim women as such, because हम लोग grassroots पे काम करते हैं, हमारे experiences जो है totally different हैं. तो general जो होता है कि मतलब gender norms which are existing, I would say there's a lot to do with the sexuality part of it, sexual violence and things like that. I would like to go a bit different over here and say that safety of women is also it also needs to be given importance. मतलब अगर आप देखें हम लोग हमारा nation तो माशाल्लाह ऐसा है कि हम लोग को सिखाया जाता है school में कि एक arm length जब हम लोग line में खड़े रहते हैं assembly में हाथ से ऐसे आगे करके That is the arm length. What do you think is the arm length? This arm length. This arm length is the protection of your private space. So we are a nation of morons basically. So it is a very profound thing to say, but I think we are a nation of morons. जिसमें हम लोग private spaces हमारे हम लोग महफूज नहीं रख सकते हैं, तो public spaces की तो मतलब एक दूसरे चार generations आगे निकल जाएंगे हम लोग जब हम public spaces पे safety की बात करेंगे.
When I see public spaces and actually gender taking place over here, I feel that public spaces, when you're actually looking at, you know, maybe safeguarding women or taking care of, if I talk about gender and that to women, I feel the entire mechanism, matlab starting from the municipality to the probably the civil works, the architecture, the engineering, everything has to be geared around it. Only then we create an atmosphere which is safe and secure for women. So basically it is all linking back to how these norms were set down, and I think very, very extremely patriarchal in view. So I think I can talk a lot about this, but I will. I think that's a very interesting point. जब हम public spaces की बात करते हैं, अक्सर सबसे ज़्यादा जो violence के cases निकल के आते हैं, वो private spaces में से भी निकल के आते हैं. And वो एक बहुत बड़ी irony है कि culturally हमें सिखाया जाता है privacy के बारे में, but वो चीज़ हमारे realities में नहीं निकल कर आती है. और आपने एक बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट जो बोला है कि पब्लिक स्पेसेस को लेकर किस तरह से इन पब्लिक स्पेसेस को परसीव किया जाता है या बनाया जाता है. सो आई थिंक इसी रिलेशनशिप में आसिया, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि जब हम पब्लिक स्पेसेस की बात करते हैं तो ऐसा महसूस होता है कि उन स्पेसेस को डिज़ाइन भी इस तरीके से किया जाता है कि एक ट्रेडिशनल इंडियन माइंडसेट या एक ट्रेडिशनल फैमिली स्ट्रक्चर किस तरह से काम करता है, कौन है जो घर से बाहर ज़्यादा निकलते हैं एक इंडियन फैमिली में. सो अगर हम उन जेंडर रोल्स के मुताबिक इन स्पेसेस को डिज़ाइन करते हैं, तो क्या आपको लगता है कि सभी जेंडर ऐसी स्पेसेस में सेफ महसूस करेंगे या उनके कन्वीनियंस को देखा गया है? आप तो पब्लिक स्पेस की डिज़ाइन की बात कर रही हैं, लेकिन उससे भी ज़्यादा एक ज़रूरी डिज़ाइन है जो है हमारे ब्रेन या हमारे दिमाग की डिज़ाइन. जब हमारे दिमाग में ही कुछ डिज़ाइनें भरी हैं, तो जाहिर है ये दिमाग जो भी चीज़ें क्रिएट करेगा उसमें भी उसी तरह के स्ट्रक्चर्स आएंगे. तो हमारे दिमाग में ही पब्लिक स्पेस इज़ कंसिडर्ड मेल, राइट? प्राइवेट स्पेस इज कंसिडर्ड फीमेल. तो औरत की जगह कहाँ है? घर. घर में भी कुछ खास जगहें औरतों की हैं. ड्राइंग रूम में आराम से बैठ के लोगों से बात करना औरत की जगह नहीं है. तो घर के अंदर भी कुछ खास जगहें हैं. टेरेस पे जाके पतंग उड़ाना लड़की की जगह नहीं है. टेरेस पे जाके मतलब खुली हवा खाना, धूप सेकना, ये भी औरतों की के लिए मतलब हमें मंजूर नहीं है. तो घर में भी एक खास जगह है, किचन या बेडरूम, इस तरह की जगहें हैं जो औरतों के लिए मतलब थोड़ी रिजर्व करके रखी गई हैं. तो आई वुड एक्चुअली लाइक टू नो, आज सुबह मैं सोच रही थी पब्लिक, प्राइवेट, डोमेस्टिक. तो पब्लिक स्पेस में भी दो तरह की स्पेसेस हैं. एक है ओपन स्पेस, मतलब बीचेस, पार्क्स, सड़कें, खुले वाले मार्केट, मॉल्स, बंद मॉल्स नहीं, जो खुले सड़कों वाले मार्केट्स. और विद इन पब्लिक स्पेस एक और कैटेगरी है, क्लोज्ड पब्लिक स्पेसेस, कुड बी अ यूनिवर्सिटी लाइक दिस वन, राइट? इट्स अ पब्लिक स्पेस येट इट्स क्लोज्ड. अ म्यूजियम, अ लाइब्रेरी, अ हेरिटेज साइट लाइक गोलकुंडा फोर्ट इज अ स्लाइटली क्लोज्ड और अ गेटेड पब्लिक स्पेस. तो जाहिर है हर जगह हर तरह के जेंडर के मतलब मोस्ट ऑफ दीज प्लेसेस आर डिजाइंड फॉर मेन टू मूव अराउंड फ्रीली. मूव अराउंड, मोबिलिटी इज आल्सो कंसिडर्ड अ वेरी मैस्कुलिन थिंग. औरतें जब मोबाइल होती हैं, घूमती फिरती हैं, तो दैट इज सीन एज अ ट्रांसग्रेशन. दैट इज सीन एज वो कुछ अपनी नेचुरल नेचर से अलग कर रही है. A girl, a woman goes from point A to point B only when there is some work to do. तो ये एक बहुत ही अच्छी किताब है called Why Loiter, right? तो इसको आप पढ़िएगा ज़रूर, और अगर हो सके तो इसका उर्दू में तर्जुमा भी कराइए. It's written by शिल्पा फटके, समीरा खान and शिल्पा रानाडे. तो इस बुक का पॉइंट यही है कि लड़कियाँ फ्रीली मूव नहीं कर सकती. अगर मेरा दिल चाहे कि मैं किसी पार्क में जाऊं और बेंच में बैठ के यही किताब वाई लॉयटर बैठ के एक घंटे पढ़ूं, तो
तो कम से कम 1,000 लोग मेरे पास आके बोलेंगे ये कर क्या रही है ये दीवानी औरत, ये इसको और कोई जगह नहीं मिली, ये इस पार्क में बैठ के किताब, इस पेड़ के नीचे किताब क्यों पढ़ रही है, राइट? सो देर इज यू नो पब्लिक स्पेस में भी देर इज अ ओपन पब्लिक स्पेस, देर इज अ क्लोज पब्लिक स्पेस, एंड देन देर इज डोमेस्टिक प्राइवेट स्पेस. और जैसे कि रुबीना ने कहा, सबसे ज़्यादा ख़तरनाक जगह फॉर वेमेन इज़ होम. ये रिसर्च पे रिसर्च पिछले डेकेड पे हमें ये रिसर्च बता रही है कि सबसे ज़्यादा खौफनाक सब जगह औरत के लिए उसका घर है, क्योंकि जिस तरह का वायलेंस उसके साथ उसका इंटिमेट पार्टनर, शौहर, उसका बाप, उसका भाई, उसके घर वाले कर सकते हैं, शायद उस तरह का वायलेंस उसे सड़कों पे ना मिले. जिस तरह का साइकोलॉजिकल वायलेंस, चाहे फिजिकल वायलेंस ना भी हो, लेकिन जिस तरह का कंट्रोल हम औरतों पे घर के अंदर करते हैं, शायद उस तरह का कंट्रोल पब्लिक स्पेसेस पे नहीं हो सकता. सो दैट इज द पॉइंट आई वांटेड टू मेक, दैट पब्लिक स्पेस इज कंसिडर्ड मैस्कुलर, मोबिलिटी इज कंसिडर्ड मैस्कुलर. And obviously, जब हमारी सोच ही ऐसी है तो हर चीज़ की डिज़ाइन भी वैसी ही होगी. बहुत बहुत ही एक इंटरेस्टिंग बात जो आपने बोली है, जो वाई लॉयटर मूवमेंट जो आया था, किस तरह से औरतों ने ये जिम्मा उठाया कि हम रात के वक्त में बाहर जाएंगे और देखेंगे कि क्या महसूस होता है. ये एक बहुत ही नया एक्सपीरियंस था, बहुत क्रिटिसिज्म भी इसको मिला, बहुत अप्रिसिएशन भी मिला अलग अलग ग्रुप्स से हमारे सोसाइटी में. बट इस तरह के जो नए तरीके निकाले जा रहे हैं कि किसी तरह से शायद औरतें उस जेंडर नॉर्म से या उस जो एक बाउंड्री बनाई गई है उससे बाहर निकलने की कोशिश करें, पर कई बार ये बाउंड्री इतनी ज़्यादा टाइट होती है कि बहुत मुश्किल हो जाता है. सो आई थिंक मैं डॉक्टर पूर्णिमा से पूछना चाहती हूँ कि ये जो साइकोलॉजिकल वायलेंस, इमोशनल वायलेंस को लेकर आसिया ने अभी मेंशन किया है, जो औरतों में बढ़ते हुए मेंटल हेल्थ इश्यूज की जब बात होती है, क्या इनका कोई कनेक्शन है हमारे इस पेट्रियार्कल सेटअप के साथ? क्या जो औरतों का जो रोल डिफाइन किया गया है सोसाइटी में या समाज में, और वो उतनी तेज़ी से नहीं बदल रहा है जितना बदलना चाहिए, सो क्या इन दोनों के बीच में कोई एक लिंक है जो शायद हम नहीं देख पा रहे हैं? क्योंकि आप एक साइकाइट्रिक प्रैक्टिशनर हैं, तो आप बहुत ऐसे केसेस मिले होंगे जहाँ पे अलग अलग जेंडर्स के लिए ये वल्नरेबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है बिकॉज ऑफ दिस यू नो सोशल नॉर्म, एंड How does this affect their mental health? सबसे बड़ी बात ये होती है कि mental health itself, it only concerns women in this country. तो औरत को पागल माना जाता है, मर्द को नहीं. एंड दूसरी बात ये है कि अगर लड़की को कोई साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है, उसकी शादी तक नहीं हो सकती और छुपा छुपा के करना पड़ता है. मैंने खुद 25 साल में मैंने खुद एडवाइस की है कि आप हम्माम में जाइए, नहाते वक्त गोली खा लीजिए, ताकि किसी को कानो कान खबर ना हो कि आप गोली खा रहे हो. और वो गोली ताकत की गोली हो सकती है, फिट्स के लिए हो सकती है, एपिलेप्सी के लिए हो सकती है, नॉट ओनली फॉर मेंटल इलनेस. दूसरी बात यह है कि हेल्थ सीकिंग बिहेवियर, इसको हम साइकोलॉजिकल टर्म्स में वी कॉल इट पीपल हु कम फॉर हेल्प. तो उसमें भी देखिए, इट इज़ ऑल्सो वहाँ पर भी पेट्रियार्की मैंस वर्ल्ड. शौहर की जो परमिशन लिया जाता है कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मुझे प्लीज़ डॉक्टर के पास ले जाइए, एंड अगर शौहर चाहें तो ही वो डॉक्टर के पास आती है. और अगर घर वाले समझते हैं कि भाई बस बहुत हो गया, ये गोली खा रही है, बस बहुत हो गया, तो कितनी भी सीरियस प्रॉब्लम हो, जानलेवा भी हो, तो गोली बंद किया जाता है. एंड ऑब्वियसली द मेंटल स्ट्रेस ऑन सच पीपल इज़ वेरी वेरी हाई. एंड डिवोर्स रेट्स भी अगर आप देखा जाए कि डिवोर्स रेट्स इन मेंटल हेल्थ इट इज़ मोर के लड़की She does not have the right, क्योंकि लड़की को हम इसीलिए शादी करके लाए हैं कि वो हमारे बीमार बच्चे की देखभाल करें. लेकिन अगर लड़की बीमार हो जाती है, अगर यू नो शादी के वक्त में कोई बीमारी नहीं थी, लेकिन बाद में अगर बीमार हो जाती है, तो भी इल्ज़ाम लगाया जाता है कि वो पहले से बीमार थी और तलाक दी जाती है. इफ़ यू सी द डिवोर्स रेट्स इन मेंटल हेल्थ, 90% ऑफ देम आर यू नो अ मैन डिवोर्सिंग अ वुमन, नॉट वाइस वर्सा. और अगर लड़की यू नो इफ़ शी इज़ अ विक्टिम के यू नो डोमेस्टिक वायलेंस या कोई ऐसी कोई चीज़ है, एंड इफ़ शी वांट्स कुला और इफ़ शी वांट्स डिवोर्स, वो ठीक नहीं माना जाता है कि ये औरत बदचलन मानी जाती है.
So there's a lot of character assassination jo hota hai with mental health, particularly if there is something which happens in a public space, jaise ki epilepsy. वो फिट्स कभी भी आ सकते हैं, तो कहीं मूवी थिएटर या कहीं भी होता है तो इमीडिएटली उनको एबनॉर्मल माना जाता है. आई हैव सीन के लोग जो उनके घर वाले भी थोड़े दे इग्नोर एंड दे डोंट गिव हर द काइंड ऑफ हेल्प शी नीड्स. द अदर थिंग इज़ व्हेन यू आर टॉकिंग अबाउट जेंडर बेस्ड वायलेंस, तो जेंडर बेस्ड वायलेंस भी मेंटल हेल्थ में बहुत ज़्यादा होता है कि लोग मानते हैं कि अगर किसी को मिर्गी यानी तो फिट्स की बीमारी है यानी तो एनी अदर मेंटल हेल्थ इश्यूज़, पोस्ट डिलीवरी अगर डिप्रेशन है या कोई भी चीज़ हो तो वो जानबूझ के कर रही है एंड उसको दो मारेंगे तो ठीक हो जाएगी. सो देर इज़ अ लॉट ऑफ इंटीमेट पार्टनर वायलेंस एज वेल एज यू नो जेंडर बेस्ड वायलेंस इन मेंटल हेल्थ जो हम देखते हैं. And intimate partner violence also, जब कभी कभी गोली खा कर नींद ज़्यादा आ जाती है तो you know there is a lot of you know intimate partner rape and marital rape that happens in mental health. तो ये सारे चीज़ देखिए जब हम and another the last thing is contagion, कि भाई हमारे बच्चे इनके साथ फिर रहे हैं यानी तो इनके दूध पी रहे हैं तो शायद ये भी पागल हो जाएंगे. The word पागल itself is objectionable, लेकिन लोग ऐसे ही सोचते हैं कि भाई ये यू नो कोई यू नो इट्स लाइक अ कंटेजियस डिजीज़, जैसे कि सर्दी जुखाम नज़ला किसी को होता है वैसे भी मेंटल इलनेस या बाइपोलर डिजीज़ किसी को होती है. एंड दे नेवर लेट यू रिकवर. द लास्ट थिंग इज़ दे नेवर लेट यू रिकवर. अगर नॉर्मली अगर किसी के ऊपर गुस्सा आया या तो बच्चों को अगर आप यू नो चिल्ला रहे हैं यानी तो कुछ हो रहा है तो पहले क्वेश्चन ये नहीं रह गया कि हुआ क्या. वो लोग पूछेंगे कि आप गोली खाए कि नहीं, आज क्या हुआ, गोली खाए, ठीक है सब. सो द थिंग इज़ इनवैलिडेशन, साइकोलॉजिकल इनवैलिडेशन जो होती है वो मेंटल हेल्थ में बहुत ज़्यादा होती है एंड दिस इज़ 100% जेंडर बेस्ड. एक लास्ट पॉइंट मैं ऐड करना चाहूँगी फॉर द LGBT कम्युनिटी. यहाँ पर देखिए पब्लिक स्पेसेस में तो उनको टॉयलेट तक नहीं मिलता है, मॉल्स में देखिए एंट्री नहीं रहती है, पर्टिकुलरली ट्रांसजेंडर्स दे आर फोर्स्ड इनटू ओनली टू प्रोफेशंस, एक तो बेगिंग और दूसरी प्रोस्टिट्यूशन. ये दो अगर नहीं है तो उनको लाइफ नहीं है. और कभी कभी कि कोई यूनिवर्सिटी या कोई पर्सन ने एक ट्रांसजेंडर को जॉब दी तो इट्स ऑल ओवर द पेपर्स कि हमने बहुत बड़ी फंटास्टिक काम की है. एंड इवन आफ्टर 377 नथिंग इज़ हैपेंड, देयर इज़ नो चेंज. अभी थोड़े पार्टीज लीगलाइज हो गए हैं लेकिन अभी भी पुलिस रेड करती है उनको एंड देयर इज़ अ लॉट ऑफ मेंटल हेल्थ इश्यूज़, क्योंकि पुलिस ब्रुटैलिटी की वजह से बहुत ज़्यादा यू नो मेंटल हेल्थ इश्यूज़ होते हैं एंड दे आर नॉट टेकन फॉर हेल्प. कभी कोई ट्रांसजेंडर अगर मेरे क्लिनिक में आते हैं तो 4-5 पेशेंट उठकर चले जाते हैं अपना जो अपॉइंटमेंट कैंसिल करके. ये ऐसी कैसी मैडम है जो ऐसे पेशेंट्स को भी देखती है. सो द ऑस्ट्रसाइजेशन फॉर LGBT कम्युनिटी बहुत ज़्यादा है एंड इनफैक्ट वो एक पैंडोरस बॉक्स है. आप खोलोगे तो इतने सारे इश्यूज़ आएंगे कि शायद आज या कल दो दिन भी बस नहीं होंगे. सो बेसिकली मेंटल हेल्थ जो हम डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पर यू नो पर्टिकुलरली व्हेन यू आर टॉकिंग अबाउट वल्नरेबिलिटी, वुमेन डेफिनेटली आर मोर वल्नरेबल एंड LGBT. द अदर थिंग इज चिल्ड्रन, गर्ल चाइल्ड इज़ मोर वल्नरेबल क्योंकि बचपन से उसको बोला जाता है यू नो कभी हम लोग बेटी बोल के नहीं बोलते ना, बेटा बोल के कहते हैं, बेटी को भी बेटा कहते हैं हम. सो देयर इटसेल्फ द जेंडर डिस्पैरिटी स्टार्ट्स एट बर्थ. एंड अगर कोई प्रॉब्लम हो, शी इज़ हैविंग प्रॉब्लम्स इन स्कूल या किसी ने कुछ रैगिंग की या कुछ ऐसी प्रॉब्लम है, स्कूल बंद कर देंगे लेकिन वो प्रॉब्लम से डील नहीं करेंगे. एंड इफ़ शी हैज़ एनी मेंटल हेल्थ इश्यूज़ डॉक्टर के पास नहीं ले जाएंगे क्योंकि ये क्या खर्चा, उसको दहेज भी देना पड़ता ना, अब ये क्या खर्चा बीच में. सो दीज आर ऑल द इशूज़ दैट वी फेस एंड दीज आर सम ऑफ द इशूज दैट वी फेस एंड आई थिंक आई कैन गो ऑन फॉर एवर बट आई गिव द माइक अवे अगेन. आई थिंक आप जो बोल रही हैं कि किस तरह से अलग अलग लेवल्स पे डिफरेंट जेंडर्स हैव टू आर ऑस्ट्रसाइज्ड और आर सीन एज एबनॉर्मल, और ख़ास तौर पे तब जब वो अपने एंग्स्ट को या अपने यू नो अपने विक्टिमाइजेशन को जाहिर करते हैं या बताते हैं दुनिया को कि हम इस परेशानी से गुजर रहे हैं. आई थिंक मेरा अगला सवाल आई थिंक होगा फरजाना के लिए. जस्ट आप बहुत काम कर चुके हैं विमेंस राइट्स के ऊपर, डोमेस्टिक वायलेंस के ऊपर, सेक्सुअल हरासमेंट के ऊपर. सो किस तरह से आप देख रहे हैं, क्या कुछ कहीं कोई बदलाव आया है पिछले एक या दो डेकेड्स में, क्योंकि हम ये भी देख रहे हैं कि औरतों को बाहर जाने के लिए ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिल रहे हैं बट
एट द सेम टाइम हम कॉन्स्टेंटली बार बार ये न्यूज सुन रहे हैं कि ये सारे इंसिडेंट्स और ज्यादा बढ़ रहे हैं वायलेंस के. सो क्या सिनेरियो है अभी? पिछले 10-12 साल से तो मैं एक्टिवली इस फील्ड में हूँ. बदलाव बहुत सारा आया है बिकॉज कॉम्पिटिशन है, दुनिया आगे जा रही है, तो लड़कियों को भी पुश किया जा रहा है, बाहर निकल रही हैं, चाहे वो पढ़ाई का प्रेशर, क्योंकि पढ़ेंगे नहीं तो बहुत सारे रीजंस हैं कि पढ़ाना भी चाहते हैं, जॉब भी कराना चाहते हैं. लेकिन जो जिस रेशियो में जो पुश है और उसके हिसाब से जो मेंटालिटी है उसमें मैच नहीं है. मेंटालिटी अभी भी बहुत सारे इफ बट के साथ है, जो भेजा भी जा रहा है पढ़ने के लिए, जॉब पे भी भेजा जा रहा है, या पब्लिक स्पेसेस में भी जो वुमेन आ रही हैं वहाँ पर वो आ तो गई हैं, लेकिन उसके इर्द गिर्द जो पूरी मेंटालिटी है वो बहुत ज़्यादा नहीं बदली है. और ख़ास करके पूरे लास्ट कुछ ईयर से पुलिस रिफॉर्म पे जो बहुत फोकस किया गया, या फिर सेक्सुअल हैरेसमेंट एट वर्क प्लेस का जो लॉ लाया गया, बहुत सारे लॉज हम देखते हैं कि लॉज की एक बहुत लंबी लिस्ट है, और जब चेंज की बात करते हैं तो लोगों को लगता है कि लॉ लाने से या पास कर देने से मेंटालिटी चेंज हो जाएगी या बदलाव बड़ा दिखाई देगा, पर वैसा है नहीं. क्योंकि जिस स्केल पे अवेयरनेस होना चाहिए या जिस स्केल पे जो मेंटालिटी चेंज होने का काम होना चाहिए वो शायद अभी भी बहुत लैकिंग है. क्योंकि हम लोग लगातार कम्युनिटी में भी काम कर रहे हैं, पॉलिसी लेवल पे भी काम कर रहे हैं, पुलिस के साथ भी काम कर रहे हैं, लेकिन हर जगह हमको चैलेंज वही मिलता है कि मेंटालिटी बहुत नहीं बदली हुई है. अच्छी बात यह है कि बहुत सारे वुमेन्स आगे आ रही हैं, पुश कर रही हैं, क्लेम कर रही हैं, वो पब्लिक स्पेसेस हों चाहे घर के चार दीवारी के अंदर. क्योंकि कुछ टाइम पहले तक डोमेस्टिक वायलेंस के बारे में शायद बात करना ही बहुत मुश्किल था, बट आज देख रहे हैं कि हाँ, औरतें आ रही हैं बाहर निकल के, केसेस रजिस्टर हो रहे हैं, बहुत सारे बैकलैशेस भी हो रहे हैं. बहुत सारे लोगों का ये भी कहना है कि पढ़ लिख करके डिवोर्स रेट्स बढ़ गए हैं क्योंकि औरतें आज़ादी चाहती हैं, पर इसका ये मतलब नहीं. इसका मतलब ये है कि अब उनको वॉइस मिल गई, उनको राइट्स अपने पता चल गए हैं, वो उसको क्लेम करना चाहती हैं, जो कि शायद जिस लेवल पे औरतें अवेयर हो रही हैं उस लेवल पे आदमी अवेयर नहीं हो रहे हैं कि बराबरी, जो एक जेंडर जस्ट सोसाइटी या इक्वल सोसाइटी होनी चाहिए, वहाँ पे मेंटालिटी, दोनों की मेंटालिटी में बहुत गैप आ रहा है जो कि अलार्मिंग है. सो अभी मुझे लगता है बहुत ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत. बहुत सारा औरतों को ये बार बार बताया जा चुका है कि तुम्हारे राइट्स हैं, तुम्हें क्लेम करना चाहिए, तुम्हें आगे बढ़ना चाहिए. बहुत सारे सेफ्टी, जो आप बोल रहे थे कि बहुत सारे सेफ्टी टिप्स, ऐप्स, ये वो सब औरतों पर जो पूरा फोकस है उसको कहीं ना कहीं शिफ्ट करके अब आदमियों के ऊपर फोकस पूरा लाना होगा. और बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि जब तक दोनों एक लेवल पर सोच नहीं होगी तब तक क्राइम में चेंज नहीं होगा. क्योंकि आदमी पीछे छूटते जा रहे हैं, अगर वो पार्ट ऑफ प्रॉब्लम है तो उन्हें पार्ट ऑफ सोल्यूशन बनाना ही पड़ेगा. सो मुझे लगता है कि उस पर अभी हम लोग भी काफ़ी फोकस कर रहे हैं और आगे भी उस पर करने की ज़रूरत है अगर हम वाकई में चेंज कुछ चाहते हैं. जी, बहुत अच्छा पॉइंट आपने एक बाहर लाया है अभी फरजाना, कि किस तरह से अक्सर प्रॉब्लम, जो हम आई थिंक सब ने ये बात रिटरेट की है कि किस तरह से अक्सर प्रॉब्लम के फॉर्म में भी औरतों को ही देखा जाता है और सोल्यूशन भी उन्हीं के ऊपर सारे एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं. सो ये जो जब सोल्यूशन की बात होती है तो कभी भी दिमाग में ये नहीं आता है कि भाई आदमियों के साथ या उनके माइंडसेट पे भी काम करने की ज़रूरत है. सो रुबीना, आपने बहुत काम किया है जेंडर पे, स्पेशली हैदराबाद के स्लम्स में और ऐसे कम्युनिटीज़ में रह के जो मार्जिन्स पे हैं बिल्कुल. सो बहुत बड़ा एक फ़र्क मुझे लगता है होता है शायद प्रिविलेज्ड यू नो कम्युनिटीज़ में जेंडर को लेकर जिस तरह की अवेयरनेस है या जिस तरह से जेंडर को देखा जाता है, और अनप्रिविलेज्ड जो कम्युनिटीज़ या जो मार्जिनलाइज्ड जो कम्युनिटीज़ हैं जिनको बेसिक नेसेसिटीज़ पूरा करने से ही फुर्सत नहीं मिलती. सो आप अगर अपने वर्क एक्सपीरियंस से या जिस तरह से आपने काम किया है अगर कुछ ऐसे इंस्टेंसेस शेयर कर सकते हैं, या थोड़ा सा इस चीज़ पर और एक थोड़ा सा लाइट डाल सकते हैं. हम लोग ज़्यादा हैदराबाद के स्लम्स में काम करते हैं और जो कि ज़्यादा माइनॉरिटी डोमिनेटेड है. माइनॉरिटीज़ में भी मुस्लिम माइनॉरिटी डोमिनेटेड जो स्लम्स है उसमें काम कर रहे हैं हम लोग. तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो वी आर डीलिंग विद अ लॉट ऑफ यूथ ऑल्सो, विच इज़ यू नो गर्ल्स एंड बॉयज़ बोथ इन द एज ग्रुप 18 to 25. एंड आई फील दैट देयर सो मच टॉक, मतलब आजकल हर जगह मीडिया में, न्यूज़पेपर्स में, हर जगह देखिए आप, सिक्योरिटी सेफ्टी की बात चल रही है, वो हैशटैग मीटू चालू हो गया, निर्भया के बाद नए एक्ट्स आ गए, पर यहाँ पर हमारे लड़कियों को बेसिक सिक्योरिटी का एक टूल नहीं दिया जाता है. सबके हाथ में स्मार्टफोन होता है,
we find all the boys coming in the classrooms will have smartphones, girls, none of them even have a small Nokia 3310. So I don't know what society we are talking about, jabki hum ladkiyon ko wo ek hathiyar basic jo ek hai hathiyar wo hum haath mein nahi de rahe hain, to kis tarike ki society ki hum baat kar rahe hain. Dusri cheez, ek aur cheez main notice karti hu, aksar hum log auraton ke sath hum log awareness programs karte hain ki bhai aap log padhe nahi, aap shayad aap chauthi ya panchvi jamaat tak hi aap padhe hain, to aap log bahar nikaliye, duniya dekhiye, dusri hota kya hai, bahar kya ho raha hai, kis tarike se road cross karna hai, kis tarike se dukaan mein jana hai. To hamare paas ek interesting insight aayi ki hum log jab bole ki aap log malls mein jaiye, bade jaise ye big bazaar hai ya heritage supermarket mein jaiye, to they said that hum log jab jaate hain burqa pehen ke to piche ek security wala chalta hai hamare sath. I was amazed ki matlab piche security wala unke sath mein rehne ki zarurat kya hai, kyun? क्योंकि वो लोग स्टीरियोटाइप कर रहे हैं, बुरखे में जो औरतें आती हैं वो लोग चोरी करती हैं. तो दीज आर द काइंड ऑफ थिंग्स विच वी एक्चुअली फेस ऑन अ डे टू डे बेसिस व्हेन वुमेन शेयर थिंग्स विद अस. सिंपल थिंग्स लाइक क्रॉसिंग द रोड, मेन डोंट अलाउ देम टू गो आउट, कि इसको रोड क्रॉस करना नहीं आता है. 30 फीट की रोड क्रॉस कर सकती, 60 फीट की रोड तो बिल्कुल ही क्रॉस नहीं कर सकती. तो लिहाजा इसको बाहर ही मत जाने दो, क्योंकि ये औरत को रोड क्रॉस करना है. ऑटो चुकाना नहीं आता बोलते, औरतों को ऑटो चुकाना नहीं आता है बोलते हैं. तो दिस काइंड ऑफ थिंग्स रियली, मतलब औरत को बोल बोल के वो एक बचपन से ही उसके दिमाग में डालते हैं कि भाई बेसिकली यू आर नॉट एबल टू गो आउट एंड बी अ नॉर्मल ह्यूमन बीइंग इन द सोसाइटी. सो आई फील दिस काइंड ऑफ ट्रेंड्स आर वेरी डिस्टर्बिंग एंड कहीं ना कहीं इसका इलाज कहीं से निकलना चाहिए इंशाल्लाह. वी आर ऑल्सो होपिंग फॉर दैट. और किसी ना किसी तरह से हम कोशिश करते हैं कि इस तरह की शायद जब बातचीत होती है तो कहीं कुछ इम्पैक्ट इस बातचीत का भी सबके ऊपर रहेगा. आई थिंक जो मीडिया की जो बात हो रही थी अभी कि किस तरह से अक्सर, मतलब अभी जो इतने मूवमेंट्स निकल कर आए हैं, कैंपेन्स निकल कर आए हैं, मीडिया का जो रोल बन रहा है, आई थिंक आमिर मैं आपसे ये सवाल पूछना चाहूँगी कि आप किस तरह से मीडिया के रोल को देखते हैं. डज इट बिकम अ टूल टू एम्पावर ऑल ऑफ दीज कैंपेन्स एंड मूवमेंट्स, और डू यू थिंक मीडिया भी अपना एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है इस तरह के माइंडसेट को और ज़्यादा स्ट्रेंथन करने में? और मीडिया में ऑफकोर्स प्रेस के अलावा सोशल मीडिया या फिल्म और उन सबको भी अगर देखा जाए, कल्चरली किस तरह से वो कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं? The point that you raise has certain nuances that are very important, especially इस audience के लिए. और इसमें मैं कोशिश करूँगा आपके सवाल का जवाब देने में कि सबसे अहम बात यह है कि जब ये media reports either with professional journalists or in the social media space, तो पहले ये सवाल उठता है कि ये औरतें पब्लिक स्पेस में कर क्या रही. दैट इज द फर्स्ट वे कि भाई अगर आप बाहर जा रहे हैं तो आपको यू हैव टू फेस दिस वायलेंस. दैट इज द फर्स्ट रिएक्शन एंड दैट इज व्हाट, दैट इज माय बिगेस्ट प्रॉब्लम. दैट आप कभी भी चाहे जितनी भी बुरी हालत हो, चाहे जितना भी बुरा आदमी हो कोई या औरत हो, अगर उसके खिलाफ कुछ होता है, the last thing you do is blame her. You can never do that, is not justice. ki aap pehle ye keh dein, pehle ye farman jari kar dein ki aap bahar kya kar rahi thi, aap ye kapde kyun pehni hui thi. No, when somebody is a victim, then she or he is the victim. You treat that person as a victim. One of the biggest problems that media does is first try and find what was the fault of the victim, right? That is the first issue that I wanted to say. The second issue is this whole definition and this whole imagery of a public space. Public space, khususan India mein, Asia, is a worthless, useless space. Why does anybody want to go to a public space? Nobody wants to go to a public space. Hum zabardasti, hum majburan jate hain public space mein. Ye jo ladkiyan buson mein jati hain, wo kya shauk se jati hain buson mein? Un DTC buson mein ya hamari buson mein, जहाँ पे उनको जगह नहीं होती, छेड़ा जाता है, वो तो बहुत मजबूरी में जाती है. और वहाँ फिर यू मेक हिम, मेक देम फील वल्नरेबल. दैट इज ट्रैवेस्टी, दैट इज रियली, दैट इज सच अ ट्रेजेडी, दैट सिंपली कैन नॉट बी अलाउड. उस और जब तक हम ये पेंट करते रहें कि लोग अपनी खुशी से ये करते हैं, देन वी विल हैव देम बींग टारगेटेड. सो
So the two simple points I'm making are, one, that this immediate thing that media does, which is paint the victim as the villain, is the biggest problem that we have. The second, this assumption that people want to go into a public space in India. India is not Belgium, it is not England. We go to public spaces only when forced at gunpoint to go. हमारी औरतें जब बाहर जाती हैं तो वो बेचारी नौकरी करने के लिए जाती हैं, स्कूल जाने के लिए जाती हैं, अपने बच्चे को पिक करने के लिए जाती हैं और नौकरी करने के लिए जाती हैं. उनमें देन टू ब्लेम देम कि आप बाहर क्या कर रही हैं और रात को क्या कर रही हैं और दिन में क्या कर रही हैं, इज द वर्स्ट थिंग दैट वी कैन डू. आई थिंक ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि पिछले कुछ सालों में जो बहुत बड़े वायलेंस के केसेस निकल के आए हैं, उसमें हर तरह के, हर सेक्शन की सोसाइटी के हर सेक्शन से लोगों ने बहुत सारे एलिगेशंस लगाए, बहुत सारे आरोप लगाए कि भाई गलती तो आखिरकार लड़की की थी, या इस टाइम पे या इस जगह पे या इस तरह से कपड़े पहनकर क्यों निकल कर आई. सो ये जो बार बार जो कैरेक्टर असैसिनेशन किया जाता है एक विक्टिम का और किस तरह से उसको दिखाया जाता है, खास तौर से पिछले कुछ दिनों में जो हमने मी टू मूवमेंट के बारे में सुना है और किस तरह औरतें, बहुत सारे औरतें और आदमी भी बाहर निकल कर आए हैं और बोला है कि हमने भी हरासमेंट फेस किया है. आसिया, अगर सेक्सुअल हरासमेंट एट वर्कप्लेस की बात करें तो मी टू मूवमेंट को क्या हम पूरी तरह से समझ भी पाए हैं, मेरा पहला सवाल तो ये है. एंड आई थिंक आई विल इन्वाइट द अदर पैनलिस्ट ऑल्सो टू शेयर सम पॉइंट्स ऑन दिस, क्योंकि एक बहुत ही क्रिटिकल कॉन्वर्जेशन है जिसको एक बहुत ही अलग डायरेक्शन में शायद ले जाया जा रहा है. तो बहुत ज़रूरी है समझना कि इस तरह के मूवमेंट्स का मायना क्या है और मतलब क्या है. तो हेमा, टू आंसर योर क्वेश्चन जो आपने रेज किया, नहीं, मी टू मूवमेंट को अभी हम समझ ही नहीं पाए हैं. वो अभी अभी शुरू हुआ है, मतलब उसके सिम्टम्स तो बहुत पहले से दिख रहे थे, थोड़ी थोड़ी चीज़ें तो हो रही थी, कही जा रही थी, लेकिन उन्हें ज़्यादातर इग्नोर किया जा रहा था. उनको जिसे कहते हैं ब्रशिंग अंडर द कार्पेट, उनका किया जा रहा था. लेकिन अब वो जिस तरह से जैसे कि एक डब्बा सा अब खुल गया है और अब उस डब्बे को, उस बक्से को बंद करना थोड़ा मुश्किल हो रहा है. और अभी बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन वाला फेज़ चल रहा है, समझ नहीं आ रहा किसको ब्लेम करें, किस तरह के सल्यूशंस के बारे में हम सोचें. लेकिन अच्छी बात एक ये है कि कम से कम अब सही सवाल पूछे जा रहे हैं. अभी तक हमारे पास उनका जवाब नहीं है, लेकिन सवालों में थोड़ा बदलाव आना शुरू हुआ है, और ये दिस इन इटसेल्फ आई थिंक इज़ अ वेरी वेरी बिग थिंग. तो अब इस तरह के सवाल उठ रहे हैं, जैसे कि फरजाना ने अभी उठाए कि क्या सिर्फ कानून में तब्दीली लाना, इज़ दैट इनाफ, या हमें खुद जाके सोशल मीडिया पे अपनी बात आगे रखनी चाहिए और मीडिया पे ट्रायल करना चाहिए, इज़ दैट गुड, इज़ दैट बैड, उसके प्लस पॉइंट्स क्या हैं, उसके माइनस पॉइंट्स क्या हैं, हम खुल के बोलें, अपना नाम लेके बोलें कि अनोनिमसली बोलें. अनोनिमसली बोलने के क्या नुकसान हैं कि किसी ने अनोनिमसली कंप्लेंट लिखी, अब जो रिस्पोंडेंट थे, जो अलेज्ड हरासर थे, उन्होंने अपनी बात आगे रखी, लेकिन क्यों उनके कंप्लेनेंट अनोनिमस था, अब उसको हम क्रॉस चेक और वेरीफाई नहीं कर पाए, तो जाहिर है वो बात ख़त्म ही हो जाएगी. तो अब मेरे ख्याल से लड़कियों को समझ आ रहा है कि जो हमें कहना है, हमें अपने कंधे से खुद शूट करना है. हमारे पास कोई ऑप्शन ही नहीं है, घर भी सेफ नहीं है, पब्लिक ओपन स्पेसेस भी सेफ नहीं है, बहुत ज़्यादा भीड़ हो तो अलग तरह का डर है, बहुत कम भीड़ हो तो एक और तरह का डर है. तो हम मांगे भी तो क्या मांगे, हम भीड़ वाली जगह मांगे, वहाँ तो और ख़तरा है, कम भीड़ वाली जगह मांगे, वहाँ और अजीब तरह की बेबसी और खौफ है, तशद्दुद वायलेंस का खौफ, राइट. तो मांगे तो हम क्या मांगे, जाएं तो हम कहाँ जाएं, बोले तो कहाँ बोले, किससे बोले, ये सब सवाल बहुत ज़्यादा खुल रहे हैं. और एक और बात खुल रही है सामने कि हम इसमें, हम सभी की गलती है, लड़कियां भी उसी चीज़ की बनी हुई हैं जिस चीज़ के लड़के बने हुए हैं. लड़कियों को भी जब पावर मिलती है और पोजीशन मिलती है तो वो भी वही गलतियां करती हैं
जो मर्द करते हैं. तो अब एक बहुत अच्छे क्वेश्चंस रेज किए जा रहे हैं. बहुत ज़्यादा एक सिस्टरहुड और एलाईशिप क्रिएट की जा रही है कि हम दूसरी औरतों के लिए बोलेंगे, हम खुद अपने लिए भी बोलेंगे और हम मर्दों के लिए भी बोलेंगे, हम लड़कों के लिए भी बोलेंगे, हम ट्रांसजेंडर के लिए भी बोलेंगे, हम बच्चों के लिए भी बोलेंगे, हम अपनी आवाज़ सभी जो मार्जिनलाइज्ड हैं उनके लिए उठाएंगे. तो मेरे ख्याल से मी टू मूवमेंट इज़ अ वेरी वेरी पावरफुल मूवमेंट. अब हमको आगे बढ़ के उसके लिए काम करना है, अपनी आवाज़ उसमें शामिल करनी है, इंस्टेड ऑफ क्रिटिसाइजिंग इट कि ये तो इलीटिस्ट है, ये तो पढ़े लिखों के लिए है. ऑफकोर्स अभी इलीटिस्ट है, पढ़े लिखों के लिए है, लेकिन इसमें कई आवाज़ें अब शामिल हो रही हैं जो नॉन एजुकेटेड लोगों की, जो गांव से लोगों की भी उठ रही हैं. अभी मैं दो हफ्ते पहले मैं झारखंड की एक कुछ लड़कियों से मिली और उन्होंने मुझे बताया कि एक लड़की थाने में गई एक लड़के के खिलाफ, एक ग्रुप ऑफ बॉयज़ के खिलाफ कंप्लेन करने, क्योंकि वो लड़कियों को बुरी तरह छेड़ रहे थे और ये धमकी दे रहे थे कि अगर तुम हमारी बात नहीं मानोगी तो हम तुम्हारे ऊपर एसिड अटैक करेंगे, एसिड फेंकेंगे मुंह पे. तो वो गई पुलिस स्टेशन में, किसी ने उसे सीरियसली नहीं लिया. लेकिन फिर उसने क्या किया, वो हार नहीं मानी, वो 80-90 लड़कियों को अपने गांव से, दूसरे गांव से लड़कियों को लेके गई और वो दिन भर थाने में बैठे रहे जब तक के वहां जो अफसर था उन्होंने उनकी बात नहीं सुनी और FIR नहीं लॉन्च की. कोई बदतमीजी नहीं की उन्होंने, कुछ उसको मारा नहीं, कुछ घेराव नहीं किया, बस उनकी प्रेजेंस और उनकी सॉलिडैरिटी कि हम यहां से जाएंगे ही नहीं जब तक कि आप FIR नहीं लिखेंगे और कोई एक्शन नहीं लेंगे. तो आप सोचिए, अगर हम सब लोग हाथ जोड़ें, एक आवाज में बोलें और बोलने से ज्यादा एक दूसरे को सुने, एक दूसरे की प्रॉब्लम्स को समझने की कोशिश करें, तो मेरे ख्याल से बहुत हो सकता है. तो जो लोग हैं जो प्रिविलेज्ड हैं उनको अंडर प्रिविलेज्ड की सुननी चाहिए, जो अंडर प्रिविलेज्ड हैं उनको प्रिविलेज्ड की बात सुननी चाहिए, इंस्टेड ऑफ क्रिएटिंग दीज बाइनरीज एंड डिस्टेंसेज बिटवीन वेमेन. कई जगहों में मैं जाती हूँ हम डिसमिस किए जाते हैं, तो आप तो इलीटिस्ट की बात कर रही हैं, ये निकाहनामा में तो तब्दीली गरीब लेवल के लोगों में आ ही नहीं सकती. क्यों नहीं आ सकती? निकाहनामा, इस्लाम तो एक बहुत ही सिंपल रिलीजन है जो सबके लिए है, अमीरों के लिए भी है, गरीबों के लिए. तो इस तरह का क्रिटिसिज्म और अलगाव और बाइनरीज पैदा करना औरतों में कि ये पढ़ी लिखी है, ये इलिटरेट है, ये वर्किंग वुमन है, ये नॉन वर्किंग वुमन है, ये शादीशुदा है, ये शादीशुदा नहीं है, ये खुश है शादी में, ये सिंगल वुमन है, ये तो डिवोर्स हो गई है. हर वक्त हमारा दिमाग इसी तरफ काम करता है कि औरतों में अलगाव और डिस्टेंस और फूट पैदा करो. हमको ये है कि हमको ये इन फूटों को, इन फिशर्स को जोड़ना है, इनको हटाना है. और ये हमारा काम नहीं है कि हम इन फिशर्स को और इन डेंट्स को और इन लकीरों को और इम्पोर्टेंस दें. हम सबको एक होके, और एक होने का ये मतलब नहीं है कि हम मतलब अपनी अलग अलग बात एक दूसरे के सामने ना रख पाए, जाहिर है वो तो बहुत ही जरूरी है, लेकिन एक आवाज में हमें नाइंसाफी के खिलाफ तो डेफिनेटली लड़ना है. और मेरे ख्याल से मी टू मूवमेंट एक बहुत ही अच्छा मूवमेंट है जो सिर्फ औरतों के लिए नहीं है, पुरुषों के लिए, मर्दों के लिए और सबके लिए है. इसमें सबका ही लिबरेशन, सबका ही लिबरेशन. आई थिंक मी टू मूवमेंट जो है उसके बहुत सारे लेयर्स हैं और बहुत कभी कभी वो बहुत कॉम्प्लेक्स लेयर्स बन जाते हैं क्योंकि हम उनको पूरा तरह से समझ नहीं पाते हैं. सो एक तो लेयर बिल्कुल ये है कि बोला जा रहा है कि ये तो प्रिविलेज्ड लोगों के लिए है या पॉपुलर फिगर्स के बारे में बात हो रही है, किस तरह से वो बाहर आकर सोशल मीडिया में बात कर रहे हैं. बट दूसरा एक जो लेयर पे जो कॉन्वर्जेशन चल रहा है इस बारे में है कि कितनी जेन्युइननेस है इस मूवमेंट में, कितने लोग हैं जो सच में पीड़ित हैं या विक्टिम्स हैं और कितने लोग हैं जो इसके बारे में सिर्फ इसलिए मौके का फायदा उठा रहे हैं. सो आमिर, आप यहाँ पे यू आर द ओनली मेल पैनलिस्ट टुडे, बट आई डोंट वांट टू आइसोलेट यू बाय सेइंग दैट, बट एट द सेम टाइम इट्स ऑल्सो इम्पॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड हाउ दिस मूवमेंट कैन बी सीन फ्रॉम वेरी वेरी डिफरेंट परस्पेक्टिव्स
not just from the gender perspective, but also from the perspective of the diversity of backgrounds that all of our panelists here are coming from. So I want to understand your understanding or perspective on this. Hema, is mulk mein minority status tare tare se dikhaya jata hai. Aapka andaaz thoda nirala tha. You know, talking of solutions and the issue of public spaces, main aap logon se pooch raha hu, agar abhi jo hai wo chhat gir jaye aur kuch do logon ki maut. इसकी जिम्मेदारी हम किस पे डालेंगे, कौन जेल जाएगा? वीसी साहब, राइट? एग्जैक्टली द राइट आंसर, राइट, स्पॉट ऑन. यू नो, कोई गैस लीक हो जाए कोई प्लम्बर की वजह से और दो लोग मर जाए, द चेयरमैन गोज टू जेल. द सोल्यूशन इज एग्जैक्टली दैट. लाइक अगर कहीं हैरेसमेंट होता है किसी लड़की का, किसी मुसलमान का, द चेयरमैन शुड गो टू जेल. देर इज नो अदर ऑप्शन. It is a very simple matter of justice. I don't think the issue of sexual harassment or women and vulnerability is any different from any form of simple natural justice principles. Jab tak hum ye nahi karenge, jab tak hum seedhi saadhi justice ki baat nahi karenge har jagah pe, tab tak koi na koi group vulnerable hoga. Dusri baat ye ki jab hum ऑफिसेज में एक वल्नरेबल माहौल पैदा करेंगे, जब तक हम ये बनाएंगे माहौल कि दो लोग हमेशा डरे हुए रहें, तो सिंपल, मैं इकोनॉमिक्स का टीचर हूँ, उन दो लोगों की एफिशिएंसी बहुत कम होगी. न सिर्फ उन दो लोगों की एफिशिएंसी कम होगी, बट उन 50 लोगों की एफिशिएंसी कम होगी जो उसको देख के खुद वल्नरेबल समझ फील करते हों. तो इसीलिए ये ज़रूरी है एट द टॉप लेवल, एट द चेयरमैन लेवल और द चेयरपर्सन और द चेयरवुमन लेवल, that she ensures that there is zero vulnerability in any public space. The point, very simple point, is that we should understand ki hum jab tak is qisam ka mahol banaye rakhe ek mulk mein, ek shahar mein, ek state mein, hum us ilake ki economic efficiency ko undermine kar rahe hain. There are any number of calculations that people like me have made which show that the manner in which we treat our women reduces our GDP growth by at least 2%. So it's a matter of a lot of lakhs of crores. It is not just a matter of saying ki acha do auratein jo hain wo andar reh lein to kya farak padta. It is a serious issue of poverty, vulnerability and the issue of growth. So therefore, in answer to your question, I would not like to work in an office where any number of my colleagues feel vulnerable. I mean, it makes me feel very foolish if I work in a space where some of my colleagues feel threatened, whether they are Muslim, whether they are LGBT, or whether they are women. And that responsibility becomes mine. Hamare paas ye bada masla ho gaya hai, and this is what happens when we segregate violence and say ki acha ye to tumhari violence hai, ye to aapka hai, ye to isme mera koi role nahi hai. Us wajah se phir hum sab vulnerable ho jate hain. My constant example is कि मैं एक बार चाइना में पढ़ा रहा था. मैंने बड़ी सारी तकरीर की कि हाउ इंडियन इकोनॉमी इज़ डूइंग वेल एंड यू नो सो मेनी पीपल आर इन्वेस्टिंग इन इंडिया एंड द इकोनॉमी इज टेकिंग ऑफ एंड वॉट एवर. एक लड़की एट द एंड ऑफ द लेक्चर स्टूड अप एंड सेड, बट सर, इज इट ट्रू दैट एवरी वुमन इन इंडिया गेट्स रेप्ड? यू नो, माई होल लेक्चर फेल फ्लैट एंड आई जस्ट गेप्ड एट हर एंड आई कुड नॉट से नो because I had read the newspapers. And she said, the reason she said that was, she said ki look, a lot of us are single female travelers. We are single, you know, the largest number of tourists in the world are akeli aurte. Sabse zyada wohi travel karti hai. Ek mulk ko koi nahi aata. I think do bahut interesting points jo mujhe lagta hai aapne abhi nikale hain. Ek to ye ki economy of vulnerability, matlab kis tarah se एक पूरी दुनिया या एक पूरा देश या एक पूरा वर्क प्लेस, एक कॉरपोरेट ऑफिस किस तरह से इम्पैक्ट होता है इस तरह के अनसेफ स्पेसेस से. इकोनॉमिकली वो हमारे लिए अच्छा नहीं है, इसलिए शायद कॉरपोरेट्स में बहुत जल्दी पॉलिसीज बना दी जाती हैं, क्योंकि उनके लिए फ़ायदे की चीज़ होगी पॉलिसी बनाना टू इंश्योर द सेफ्टी फॉर देयर एम्प्लॉयज़ इररिस्पेक्टिव ऑफ देयर जेंडर. बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि जब हम इकोनॉमी के लेवल पे इस बात को समझने की कोशिश करते हैं तो देखा जाए तो
सरकार के लिए भी फायदा होगा अगर वो ऐसी पॉलिसीज और ज्यादा स्ट्रेंथन करे, क्योंकि उनका टूरिज्म बढ़ेगा, उनका जीडीपी बढ़ेगा, उनको हर तरह से फायदा होगा. बट अनफॉर्चुनेटली वो चीजें हो नहीं पाती हैं रियलिटी में. और ऐसा क्या है, मतलब मैं भी समझने की कोशिश कर रही हूँ आपकी इस बात से, मेरे लिए भी एक बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट है सोचने के लिए. दूसरी चीज ये है कि जब हम पॉलिसीज की बात करते हैं तो बहुत जल्दी पॉलिसी लेवल पे चेंज आने लगता है. आई थिंक आसिया आप भी इस चीज को थोड़ा और बता सकती हैं शायद, कि किस तरह से बहुत जल्दी एंटी सेक्सुअल हरासमेंट को लेकर काम और ज्यादा तेजी से बढ़ाया गया है पिछले कुछ टाइम में. बट ये जो माइंडसेट चेंज है, या जो हम बार बार जो बात कर रहे हैं कि भाई बदलाव तो दिमाग से होगा ना, पॉलिसी तो एक शायद एक लॉ एनफोर्स किया जाएगा जिससे कि पनिशमेंट या जस्टिस दिया जाएगा, पर वो बदलाव कहाँ से आएगा, मेरा सवाल वो भी है. हिमा, वेरी क्विकली आई एम जस्ट ग्रैबिंग दैट क्वेश्चन. वेरी क्विकली यू जस्ट हैव टू लुक एट एग्जांपल्स अराउंड द वर्ल्ड. माय फेवरेट एग्जांपल्स आर द यूनाइटेड स्टेट्स वन. 1960 तक अगर आप कलर वाले होते, काले होते, तो आपके साथ तरह तरह की ज्यादतियाँ होती. आज किसी की मजाल नहीं अमेरिका में कि वो किसी भी ब्लैक आदमी को कुछ कह दे. जब द वे वी ट्रीट वेमेन, इट्स इम्पॉसिबल फॉर एनीवन टू डू. व्हाई इज देयर लेस ऑफ प्रेजुडिस? नो, इट इज जस्ट दैट द लॉ ऑफ द लैंड इज सो स्ट्रिक्ट दैट यू से समथिंग एंड यू आर इन फॉर एवर. सो दैट इज द वन थिंग. द सेकेंड एग्जाम्पल ऑन द अदर साइड, तो लोग कहेंगे कि भाई ये तो अमरीका में होता है, अमरीका का कोई एग्जाम्पल इंडिया के लिए कहाँ वाजिब है. टेक द अदर एग्जाम्पल, यू नो, अगर आप टॉप 10 मुल्क देखें जिनमें जेंडर जस्टिस सबसे अच्छी है, तो वो टॉप 10 मुल्क कौन से हैं? उसमें से 9 तो आप सब बड़ी आसानी से गेस कर लेंगे. वो फिनलैंड, नॉर्वे, स्वीडन, स्विट्जरलैंड, यू नो, वो 9 तो वही हैं जो हर जगह टॉप 9 होते. एक मुल्क नंबर 6 पे बड़ा अजीबोगरीब मुल्क है, एंड दैट इज वेयर पॉलिसी कम्स इन. द सिक्स्थ कंट्री अमंग जेंडर जस्ट कंट्रीज इज दिस रियली मिजरेबल कंट्री कॉल्ड रुआंडा. रुआंडा में हमसे बहुत ज़्यादा गरीबी है, रुआंडा में हमसे बहुत ज़्यादा जहालत है, रुआंडा में हमसे ज़्यादा पेट्रियार्की है. हर तरह का प्रॉब्लम आप सोच लें रुआंडा में. और रुआंडा अमेरिका से भी बहुत अच्छा है जेंडर जस्टिस में. द ओनली पॉलिसी मेजर देयर, एंड दिस आई लीव फॉर ऑल ऑफ यू, आई एम नॉट गोइंग टू डिस्कस दिस. रुआंडा ने एक चीज़ की. रुआंडा ने 20 साल पहले कहा कि ये मर्दों से नहीं चलने वाला है मुल्क. 65% ऑफ पार्लियामेंटेरियंस विल बी विमेन. बहुत ही इंटरेस्टिंग एक बात आपने ये बताई है हमें, शायद बहुत लोग यहाँ नहीं जानते थे इस बारे में. पर आई थिंक जब हम मतलब मेरा कॉन्फ्लिक्ट यहाँ ये है कि जब हम औरतों को आगे लाने की बात करते हैं तो क्या ऐसी चीज़ें हैं जो हमें करनी चाहिए. वील कम टू दैट पॉइंट ऑल्सो इन अ लिटिल वाइल. बट एक बार अगर हम आपसे भी सुन सकते हैं पूर्णिमा, कि क्या आपका पर्सपेक्टिव है इस मूवमेंट का, क्या इम्पैक्ट है, और स्पेशली जो मैंने पहले बात बोली कि ये बार बार जो एक बात चल रही है कि कितनी जेन्युइननेस है इस मूवमेंट में, और उसका क्या साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट आप देख रहे हैं अपने आसपास. एज अ साइकेट्रिस्ट, मैं काफ़ी बिफोर द हैशटैग मीटू केम इन, मैं आई हैव डील्ड विद अ लॉट ऑफ अब्यूज, चाइल्ड अब्यूज एंड डोमेस्टिक वायलेंस एंड डिफरेंट काइंड्स ऑफ अब्यूज. सो ये जो मूवमेंट है, इट इज़ कमिंग आउट. अनफॉर्चुनेटली मीडिया ने इसको एक बहुत ही बैड कलर दी है, इंक्लूडिंग सोशल मीडिया, जहाँ पर दे फील दैट इट्स जस्ट फॉर पब्लिसिटी एंड इट इज़ फॉर स्टंट्स. एंड व्हाट्सएप पर भी बहुत सारे फेक न्यूज़ सर्कुलेट हो रहे हैं कि यू नो सम लेडी, दे टेक द नेम ऑफ सम फेमस ऑथर और समथिंग लाइक दैट, एंड दे से कि यू नो ये क्या मी टू स्टोरी है, 20 साल के बाद बोले तो क्या, नहीं बोले तो क्या, एक थप्पड़ जब ही मारना था, अगर एक थप्पड़ जब मार सकते थे तो मारते हो ना, और क्या, बट वाई इज इट हैपनिंग नाउ. सो द जेन्युइननेस ऑफ द केस इज डेफिनेटली, देर इज मोर जेन्युइननेस देन फेक इसमें. लेकिन आई हैव ऑल्सो सीन द अदर साइड वेयर इन जो लोग काफ़ी सोसाइटी में अच्छे लोग, दे हैव बीन अक्यूज्ड ऑफ दिस एंड दे कम टू मी विद सुसाइडल बिहेवियर एंड सुसाइड अटेम्प्ट, सेइंग हमने नहीं की. एक ऐसा स्टोरी था कि इट्स अ कॉर्पोरेट ऑफिसर, और उन्होंने एक लड़की को, ही हैड फायर्ड हर बिकॉज ऑफ कंटिन्यूस नॉन परफॉर्मेंस एंड बिकॉज ऑफ बैड कॉन्डक्ट विद द टीम मेट्स. तो 3-4 बार ही हैड गिवन हर अ वार्निंग एंड देन ही फायर्ड हर. तो नाउ आफ्टर दिस हैपन्ड अबाउट 10 ईयर्स अगो,
तो वो अब बोल रही है कि उन्होंने ही डिमांडेड सेक्स फ्रॉम मी एंड ही डिमांडेड ऑल काइंड्स ऑफ थिंग्स इन एन ऑफिस सेटअप एंड देन शी सेड नहीं मैं तो उसके घर भी गई थी एंड ही डिड दिस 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 टू मी द प्रॉब्लम इज शी इज़ नॉट डन हर रिसर्च प्रॉपरली क्योंकि उसके घर में 40 लोग रहते हैं इट्स अ जॉइंट फैमिली एंड ही दे डू नॉट कॉल एनीबॉडी होम सो आई यू नो द विशियसनेस ऑफ दिस लेटर कुड actually say that it's a fake. So we see both sides. The impact, mental health impact jo hai, dekhiye, jo log abhi bahar aa rahe hain, it takes a lot of courage. People don't understand ki bhai haan, hashtag dal diya, kuch bhi bol diya, aisa nahi hai. It takes so much courage, 20 saal ho ya 100 saal, it takes so much courage to talk about something that has happened to you and, you know, to bring it out in public where, you know, trolling bhi zyada hota hai and, you know, there are more people to criticize you than actually say, arey, you know, I'm so sorry that this happened to you. बहुत कम लोग ऐसा बोलते हैं तुम क्या कर रहे थे इतने दिन क्या कर रहे थे क्यों नहीं बोले यू नो दिस इज द काइंड ऑफ एटीट्यूड वी हैव सच अ केयरलेस एटीट्यूड व्हेन अ पर्सन कम्स आउट विद अ सैड स्टोरी सो आई डू बिलीव के मेंटल हेल्थ इश्यूज ये हैशटैग के साथ यू नो मेंटल हेल्थ इश्यूज आर ऑल्सो नाउ ऑन द राइज एंड रिसेंटली वी हैड टू फैंटास्टिक इवेंट्स ऑल्सो ना के एक मेरी अलगोड़ा नलगुंडा में दैट वॉज आई मीन आई थिंक एवरीबडी अभी तक माई माउथ इज ओपन एंड वो जो रिसेंटली वो लड़की के साथ जो हुआ द फादर हैज सो ये दो इंसिडेंट्स भी देखिए द विक्टिम इज अगेन द गर्ल ओनली एक तो देखिए द हस्बैंड इज किल्ड क्योंकि उन्होंने यू नो इंटरकास्ट शादी करने की जरूरत की एंड द अदर वन इज द फादर अटैक द गर्ल कि मेरी मैं अपनी बेटी को मार डालना चाहता हूँ क्योंकि शी इज मेड अ बैड चॉइस सो हियर ऑल्सो यू सी द इम्पैक्ट इज सो मच ऑन द वुमन तो Whatever happens to this, ये जो movement है जैसे कि 498A आजकल 498A को कोई seriously नहीं लेता है because of this thing because you know there are a few frauds which actually you know color the perception of the public towards the actual genuine cases which need help ये भी शायद you know उसी direction में अब जा रहा है but it's raising a lot of questions it's raising a lot of mental health issues and it's raising a lot of ethical issues के You know, which direction is society taking and how are we going to give support to these women who have been wronged? Whether it is 10 years ago, 20 years ago or 30 years ago, what is the kind of support we can give? What is the kind of both mental health, social, financial and ethical support that we can give these people? I think pichle kuch time mein jab ye sara conversation hua hai, public figures ne bahar aake baat kiya hai. पर अगर देखा जाए छोटे छोटे पॉकेट्स में भी कॉन्वर्जेशन शुरू हुए हैं जैसा कि हैदराबाद का ही अगर मैं बात करूं तो एक ग्रुप ऑफ यंग पीपल है जो ऐसे फोरम्स क्रिएट कर रहे हैं फायरफ्लाइज कम्युनिटी के नाम से जो छोटे स्पेसेस क्रिएट कर रहे हैं कि लोग आकर अपनी बात रखें एनोनिमसली या फिर खुले में सो बहुत मुश्किल है किसी एक विक्टिम के लिए निकल कर आना शायद 20 साल बाद भी उसके लिए उस एक्सपीरियंस को बाहर बयां करना उतना ही मुश्किल होगा बिकॉज यू आर ऑलमोस्ट एज गुड एज रीलिविंग दैट मोमेंट इन योर लाइफ बट वो शायद सब लोग इस बात को नहीं समझ पाते एंड आई थिंक आई सी अ वेरी क्रिटिकल रोल फॉर यंग पीपल इन दिस सो रूबीना आप यूथ के साथ बहुत काम कर रहे हैं और अक्सर यूथ जब इन चीज़ों को लेकर बात करना शुरू करते हैं जैसा कि मैंने एक एग्जांपल दिया तो इस तरह के फोरम्स आपको लगता है कि क्या ये इस कॉन्वर्जेशन को थोड़ा स्ट्रेंथन करने में मदद करेंगे अगर यूथ आगे निकल के आते हैं क्योंकि हम यहाँ भी बहुत सारे हमारे पास यहाँ मतलब यूथ युवा बैठे हैं तो क्या इम्पैक्ट होगा उस चीज़ का एक तो मैं ये मानती हूँ कि अगर यूथ आगे आके इसके बारे में बात करें तो इट्स डेफिनेटली एन एक्सेलेंट थिंग एंड इट वुड बी प्रोबेबली अ पार्ट ऑफ द सॉल्यूशन लाइक फरजाना वाज सेइंग बट व्हाट आर द काइंड ऑफ यूथ हु आर कमिंग आउट एंड टॉकिंग अबाउट इट किस टाइप का मेंटल मेकअप उनका कैसा है सो आर वी टॉकिंग ओनली अगेन अबाउट जैसे हैशटैग मेटू हो गया एलिटिस्ट मूवमेंट है ये तो पढ़े लिखे लोग ही कर रहे हैं तो अगर हम इंक्लूसिव अप्रोच नहीं रखें यूथ में कि भाई पढ़े लिखे यूथ भी हैं स्लम्स के भी यूथ हैं हर जगह के यूथ अगर एक साथ बैठ के अगर बात कर सकें देन आई थिंक इट इज़ डेफिनेटली गोइंग टू बी इम्पैक्टफुल बट द मोमेंट वी डोंट प्रैक्टिस इंक्लूजन क्योंकि अगर आप देखें आज तो अभी ये मी टू मी मूवमेंट का भी ज़्यादा इट इज़ स्टिल इन द एजुकेटेड क्लास आई वुड स्टिल यू नो गो बाय यू नो व्हाट पीपल आर सेइंग द लेयर्स दैट यू सेड हैव बीन क्रिएटेड मतलब ये जो
at least, you know, this kind of whatever has been practiced, these kind of practices against women, they have not yet gone down to the last mile. Wo last ghar jo koi gali mein hai, wahan par, I mean, nobody takes care of it. So in the rural areas, if you see, it is happening rampantly. All kinds of abuses happening rampantly. Do you think they are a part of Me Too? So unless we actually sit down, address youth across all strata of society, all the economic strata of society, gharib se gharib se leke, padhe likhe hun tak, jab tak ki hum saron ko across the wide platform, unless we address them, I don't think the problem will actually get solved. Because you need to see ke kahan se originate ho raha hai ye problem, kahan se nikal raha hai ye problem, kahan se ye soch nikal rahi hai. So you have to actually address that point. I think, Farzana, main aapse ek specifically jo sawal main puchna cha rahi thi, ye hai ki jab hum is pure movement ko dekhte hain, ek public level pe bahut sare iske responses nikal ke aaye. कि अच्छा एक डायरेक्टर के ऊपर एलिगेशन आया तो उसकी मूवीज बंद हो गई, या किसी एक किसी बोर्ड के मेंबर के ऊपर आया तो बोर्ड ने उसको बाहर निकाल दिया या बोल दिया कि आप यहां से अभी निकल जाइए क्योंकि हम ऐसे किसी भी इंसान से ताल्लुक नहीं रखना चाहते हैं. सो ये तो एक पब्लिक गुस्सा या यू नो वो न बढ़े उसके लिए एक स्ट्रेटेजिक मूव भी होता है कि दिखाई ये देना चाहिए कि हमने उनके अगेंस्ट एक्शन लिया है. बट अगर हम लीगैलिटीज को देखें, लॉ को देखें, तो ऐसी क्या चीजें हैं जो की जा सकती है लीगली इस मूवमेंट को स्ट्रेंथन करने के लिए या किसी एक विक्टिम को सपोर्ट पहुंचाने के लिए? ये पूरे डिस्कशन और पूरे मीटू मूवमेंट में दो तीन चीज़ें हैं. सारे पैनलिस्ट ये बात बोल चुके हैं कि बहुत मुश्किल है बाहर निकल के अपना, इतना आसान नहीं है. ज़्यादातर जो आप पूरे कमेंट्स देखेंगे और जिस तरह का डिस्कशंस है उसमें ऐसा लगता है कि कुछ प्रिविलेज लोग हैं और आज पब्लिसिटी पाने के लिए, क्योंकि वो बहुत पीछे छूट गए हैं, लाइमलाइट में आना चाहते हैं, पब्लिसिटी के लिए इस तरह की चीज़ें कर रहे हैं. ये एक बहुत ही शेमफुल थॉट है. इनफैक्ट इसका, क्योंकि ये पूरा औरत को ही वो पूरी भुगतान भुगतनी है, क्योंकि इतने साल के बाद अगर वो करेज करके आई भी तो उसे किस तरह का रिस्पांस मिल रहा है. फिर वो रीइंफोर्स करता है कि इससे अच्छा तो चुप रहना बेहतर था, अभी तक चुप थे ठीक था शायद. दूसरी चीज़ इसका इम्पैक्ट एक और है जो मैं आपके सवाल का जवाब मैं दूंगी, लेकिन इसका मैं एक इम्पैक्ट भी आपको बताती हूँ, क्योंकि रिसेंटली कुछ लोगों से मेरी इसी टॉपिक पर डिस्कशन हो रहा था, जो लोग कुछ अच्छे कंपनीज़ में HODs हैं या डायरेक्टर्स हैं, और मैं शॉक्ड रह गई उनके थॉट सुन करके जब उन्होंने ये कहा कि इसमें 90% फेक है. मैंने उनसे पूछा कि आपके इस क्या कहते हैं स्टैटिस्टिक्स को का प्रूफ क्या है, उसका उनके पास जवाब नहीं था खैर. लेकिन उन्होंने एक और बहुत अच्छी बात मतलब बहुत ही इंटरेस्टिंग बात बताई जो मेरे लिए बहुत शॉकिंग था, कि मेरे टीम में एक भी लड़कियां नहीं है, अच्छा है मैं लूंगा भी नहीं आगे. इज़ अ HOD इन अ वेरी प्रोमिनेंट कंपनी. तो बोला और लड़कियां इससे खुद पे पैर पे कुल्हाड़ी मार रही हैं, मेरे बहुत सारे डिपार्टमेंट्स में लोग हैं वो लोग कह रहे हैं कि नहीं भाई अब हम लड़कियों को नौकरी पे नहीं रखेंगे, कब वो मीटू शुरू कर दे पता नहीं है. तो कैसे इसको इसको कैसे डाइल्यूट किया जाता है, इसका कैसे मजाक बनाया जाता है, इसको कैसे बिल्कुल मतलब नॉन सीरियस बनाया जाता है कि नेक्स्ट टाइम आप हिम्मत ना करिए ऐसा कुछ करने की. और ये हमने बहुत देखा, मतलब ये मी टू की बात नहीं है, कभी भी अगर वेमेन अपने किसी भी चीज़ को क्लेम करने के लिए उठी हैं, अपने राइट्स को के लिए, चाहे वो 498 हो ए हो, चाहे डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट हो, कोई भी लॉ उठा लीजिए, यूज़ से पहले मिसयूज़ की बात शुरू हो जाती है. तो ये एक बहुत अजीब सा माहौल पूरा क्रिएट किया जाता है उसके इर्द गिर्द. दूसरा, जो आप लॉस की बात कर रहे हैं कि दिखाने के लिए जैसे ही कुछ इस तरह के एलिगेशंस या कुछ इस तरह के केसेस सामने आते हैं, हम लोग देखते हैं आनन फानन में कुछ स्टेप्स लिए जाते हैं, लेकिन अगर आप कन्विक्शन के रेट तक जाइए तो बहुत लो है. बहुत मीन्स कि आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हैं कि किस हद तक लो है कन्विक्शन रेट्स. और फिर बहुत इंटरेस्टिंग है कि कन्विक्शन रेट को देख कर ही सुप्रीम कोर्ट्स एंड हाई कोर्ट्स ये डिसाइड करते हैं कि केस का मिसयूज़ हो रहा है या यूज़ हो रहा है, क्योंकि 498A के लिए भी उन्होंने यही कहा कन्विक्शन रेट बहुत कम है, डाउरी डेथ पे कन्विक्शन रेट बहुत कम है, इसका मतलब है कि सारे इल्ज़ाम झूठे लगाए जाते हैं. अब ये एक पूरा लॉ का एक पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है. लॉ अपने आप में काम नहीं करता है, ऑब्वियसली इट इज़ डन बाय लॉ इन्फोर्सर एजेंसीज पीपल. सो व्हेन द पुलिस इज इनसेंसिटिव, व्हेन द होल मीडिया पुलिस इवन
many instances judges also, because we saw mentality of judges also, sorry to say this, but in many cases we saw. So ye aap kahan se prove kar payenge ya 20 or jo nature of crime hai, it is very private. Rape hai, sexual assault hai, koi bhare mehfil mein bhare sadak pe 10 logon ke samne dikha ke nahi karta hai. This kind of crimes always happening in a very close walls. तो आप कहाँ से प्रूफ करेंगे? और साथ में उसमें सप्लीमेंट्री ये है कि ना पुलिस के पास वो सेंसिटिविटी है, ना जो और भी एजेंसीज़ हैं, जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज़ हैं. इंटरेस्टिंगली कुछ दिन पहले हम लोग कुछ साइबर क्राइम की बात हो रही थी, क्योंकि लॉट ऑफ साइबर क्राइम्स हैपनिंग नाउअडेज. जो हमारे ट्रेनिंग है पुलिस की, या जो हमारे जिस लेवल पर वो काम करते हैं, उन्हें सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स नहीं पता है, फेसबुक में लॉग इन लॉग आउट कैसे करना है ये नहीं पता है, उनको ये नहीं पता है कि आईटी एक्ट कौन कौन से एक्ट हैं जो इस पर लगाए जा सकते हैं. एंड एक लड़की बहुत हिम्मत करके हम लोगों के पास आई थी, शी मेड दिस कम्प्लेन. एंड व्हेन वी वेंट, पहले तो उसको 10 जगह दौड़ाया गया, शी टीम में होगा कि साइबर क्राइम में होगा कि लोकल पुलिस स्टेशन में होगा. इतना ये पूरा प्रोसेस इतना लेंदी और इतना तकलीफ देह है कि ये कन्विक्शन रेट तक इसलिए नहीं पहुँच पाता है, इसलिए नहीं पहुँचता है कि झूठ है. सो आई थिंक लॉ में बहुत ज़्यादा मुझे लगता है सेंसिटिविटी की ज़रूरत है. अगर सेंसिटाइज्ड नहीं है हमारा सिस्टम, तो ये कन्विक्शन हमेशा ऐसे ही रहेगा कि वो कहीं 14% कन्विक्शन है, कहीं 15% कन्विक्शन है, और दिस इज़ नॉट गोइंग एनीवेयर. इट्स अ फर्दर विक्टिमाइजेशन. जस्ट ऑन दिस कन्विक्शन थिंग, यू नो, ये दो चीज़ें, एक ये दिस वेरी नाइव काइंड ऑफ आर्ग्यूमेंट जो आपने अच्छी तरह बताया कि यू नो यू से कि कन्विक्शन रेट कम है इसीलिए रिमूव इट. यू नो इफ यू टेक अ लुक एट दैट, मर्डर कन्विक्शन रेट 3%. एग्जैक्टली. टेररिज्म स्पेशली ये जो मुसलमान लड़कों को पकड़ पकड़ के आते, कन्विक्शन रेट 1%. तो हटा दो, लेट्स यूज द सेम लॉजिक एंड रिमूव ऑल एंटी टेरर लॉ. लेट अस रिमूव ऑल मर्डर लॉज. व्हाई शुड वी इवन हैव अ कोर्ट सिस्टम? व्हाई शुड वी इवन कैच एनीबडी? सेकंडली, आपने 10 साल पहले की बात की, आपने 20 साल पहले की बात की, हम तो अलाउद्दीन खिलजी को पकड़ के जो ट्रायल कर रहे हैं उनका, 600 साल पुरानी बात है. सो इफ इट इज इफ हिस्टोरिकल कन्वीनिएंटली बैक फॉर सो लॉन्ग, देन व्हाट इज 20 इयर्स? क्रेजी. नो व्हाट इट्स एब्सोल्युटली राइट थिंग, बिकॉज़ मैं हमेशा ये बात कहती हूँ जब मिसयूज़ की बात करते हैं बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स में, मैं कहती हूँ मुझे एक लॉ ला करके दिखाइए जो नहीं, ये इस कंट्री का या दुनिया के किसी भी कंट्री का जिसका मिसयूज़ नहीं है या जिसका 100% कन्विक्शन रेट है. सो ये जब औरतों की बात आती है तो भी सारे जो हैं फेक और झूठ और इस तरह की चीज़ें सामने आती हैं. थैंक यू सो मच फॉर मेकिंग. बहुत ही इंटरेस्टिंग ये एक आई थिंक पॉइंट था. जब हम इस मी टू मूवमेंट की बात कर रहे हैं तो एक मुझे लगता है कि हम कई बार अपने आप को लिमिट कर देते हैं हरासमेंट एट वर्क प्लेस को लेकर, पर आई थिंक मी टू मूवमेंट इज बियॉन्ड दैट. इट इज बियॉन्ड वर्क प्लेस, क्योंकि वर्क प्लेस तो हमें पता ही नहीं है कि पब्लिक स्पेस है या प्राइवेट स्पेस है या हम उसको किस तरह से देखें. पर अगर हम इन जनरल भी देखें, चाहे वो डोमेस्टिक वायलेंस है या हैरेसमेंट इन पब्लिक स्पेसेस है या कोई छेड़छाड़ का एक छोटा सा किस्सा है, आई थिंक हर एक इंसान या हर एक विक्टिम जो बाहर निकल के आता है वो उसी सेम एक्सपीरियंस को जीकर निकलता है. सो जस्ट लुकिंग एट दैट एंड कनेक्टिंग इट बैक टू द कॉन्वर्जेशन दैट वी हैड अर्लियर, मतलब आमिर आपने जो पॉइंट आउट किया था कि किस तरह से, एक बहुत इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल मुझे लगा कि रवांडा में औरतों को आगे लाया गया है और इस तरह के मतलब आई डोंट नो कानून में है या नहीं है, बट किस तरह से उनका रिप्रेजेंटेशन बढ़ाया गया है. अगर हम हिंदुस्तान को देखें तो ब्यूरोक्रेसी हो या एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज हो या एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हो, कहीं पे भी औरतों का रिप्रेजेंटेशन उतना ज़्यादा नहीं है, जिसकी वजह से देर इज अ ह्यूज गैप, देर इज अ ह्यूज नॉलेज गैप, देर इज अ ह्यूज गैप इन द अंडरस्टैंडिंग ऑफ हाउ, जो हमने शुरुआत में बात की थी कि पब्लिक स्पेसेस को क्या हम सबके नजरिए से देख के बनाते हैं, क्या हर जेंडर की जरूरतों को सोच के बनाते हैं. सो वो एक गैप बन गया है बहुत बड़ा. सो अगर हम उस गैप को देखें, क्या एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस और यूनिवर्सिटीज का रोल होगा
to bridge that gap and to bring women to the forefront. Now, if we also look at what are the ways or strategies in which we can move forward. Brilliant. You know, Hima, you good that you say that here, because ye is idare ki ek khas baat hai, is university ki ek, you know, unique feature hai, ki this is among the only universities that has a female or a woman representation that is pretty sizable. It's like, and it's one of the mandates in the university's manifesto. So it is very rare. But you know, that is really the point. If we are looking for a solution, then why is it that we can't have women in parliament? If we can have 50% women in panchayat, so 35% women in parliament, kyun nahi ho sakta? I mean, on what ground can you say no to that? Secondly, that point that Fazana made, brilliant point, ki ab kuch log, kuch, you know, अहमखाना रिएक्शन ये होगा, अरे भाई वाई डू, हम कहाँ पड़े हैं इस मसले में, औरतों को हायर ही नहीं करते. राइट नाउ यू सी फर्स्ट प्रॉब्लम विद दैट, इसकी अगर आप इस तरह की सोच रखें ना, तो आज आप औरतों को हायर करना बंद कर देंगे, कल मुसलमानों को हायर करना बंद कर देंगे, शेड्यूल कास्ट को बंद कर देंगे, क्योंकि कानून शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के खिलाफ और तगड़ा है. यू नो, इफ एस टी मेंबर गोज एंड सेज कि इसने मुझे हैरेस किया, तब तो आप जिंदगी भर के लिए गए. तो आप किस किस को मना कर दोगे? तब तो आपके पास 3 एम्प्लॉयज बचेंगे, आपका भाई बहन एंड बाप माँ बाप, यू नो. सो देयरफॉर दैट द फाइनल पॉइंट इज दैट अगेन आई गो बैक टू द सिंपल थिंग दैट वी हैव टू हैव सिंपल ऑब्जेक्टिव क्राइटेरियन. अगर मैं आपसे आई वॉन्ट टू डील विद रूबरू, आई विल ओनली डील विद रूबरू इफ इट हैज़ 30% वीमेन. आई विल ओनली डील विद रूबरू इफ इट हैज़ 12% मुस्लिम्स. The government will question every institution agar usme India ki diversity is not reflected. Otherwise, we will have nothing to do with you. I think that is the only way in which we will solve this problem. Otherwise, people will come up with this ludicrous argument ki aurton ko to lo hi nahi bhai, bada acha rahega. Haan, matlab wo ek mazak sa ban gaya hai. Aur kis tarah jo hum social media mein bhi dekhte hain ki ek bahut bada issue bhi bahut jaldi mazak sa ban gaya hai. WhatsApp messages aa rahe hain. अरे भाई मी टू, मैं तो बच गया, मी टू से बच गया. सो बहुत बहुत आसान होता है उसको एक हंसी मजाक में लेकर, और एक आई थिंक ये भी एक कहीं स्ट्रेटेजिकली एक साइड मूवमेंट सा चल रहा है इसको सप्रेस करने के लिए. और बहुत लोग इस चीज के शायद अवेयर नहीं होंगे कि मी टू मूवमेंट को भी किस तरह से आवाज को बंद किया जाए, ताकि चाहे वो एक मजाक ही क्यों ना हो, एक मजाक के थ्रू भी उसको ट्रिविलाइज कर दिया है तो उसकी सीरियसनेस को आपने क्वेश्चन कर ही दिया है. सो आई जस्ट वांटेड टू से कि इफ यू हैव नोटिस्ड इन व्हाट्सएप वो जो तनुश्री दत्ता का जो मसला चल रहा है, दे हैव गिवन यू नो अ वीडियो क्लिप ऑफ हर इन अ फिल्म विद इमरान हाशमी सेइंग दैट इफ शी कैन डू दिस व्हाट्स रॉन्ग विद दैट. सो दैट्स द काइंड ऑफ यू नो माइंड सेट वेयर इन के भाई ये फिल्म के लिए कर रही है और वो लाइफ में हुआ है उसकी यू नो दैट बाउंड्री इज सो हेजी क्योंकि यू नो ये फिल्म वाली है तो इनका कैरेक्टर यू नो इट्स नॉट वर्थ टॉकिंग अबाउट. एंड दी अदर इशू हेयर इज मैं छोटा सा आपको एक एनेक्डोट सुनाती हूँ मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस का. I go very often to the family courts because I deal with divorce and mental health and all these things. So there was this girl who actually well educated girl and she had bipolar disorder. Wo kabhi kabhi violent ho jati thi and husband did not want to live with her. He filed for a divorce. So the lawyer in a court of law in the family court in front of the judge says ke agar aapko divorce nahi dena hai to aap chupchap ghar mein baitho, he will marry again. And you take care of his wife in a court of law when bigamy is there is a law against bigamy in front of the judge who's sitting there and nodding his head. So this is the state of affairs. So and this girl finally she shouted ke me too, he rapes me every day. So then the lawyer again says ke tum cooperate na kare to aur kya karega mard in a court of law with a judge sitting there. So first my mouth was wide open and then finally I said something and then okay they put contempt of court on me, I put a contempt back on them. Lekin the problem here is that this is how we trivialize things in a court of law. If you're able to stand and talk about a bigamous relationship, if you're able to justify you know a woman you know getting raped every day and call it that she's not cooperating,
you know, will this moment stand? And if we have to make it stand, I think every one of us, you know, has to take an active part and isko aage badhane ki koshish kare. And we should be able to at least spam, you know, whenever you see on Facebook or on WhatsApp or something, please spam those messages. Okay, mm-hmm. You know, once the spam moment increases, all the fake or ye jo derogatory messages jo hain, agar aap spam karoge, then even Facebook will notice it. So they will also take it off and they will close those accounts. So kindly do that so that, you know, you give strength to this movement. And fakes to rahenge bhai kahin bhi dekhiye to then thode, you know, hirafiri to hota hai with every law, with every situation, with every social movement, with everything you have it. But, you know, I think if you put that aside, that is so small compared to the actual torture that the women have gone through, and they're taking so much courage to say this. So this is something that I'd like to say, that even our law doesn't support us. We're trying to negate everything that a woman does, you know, and call it either a, you know, a flaw in character or a vulnerability, which is something that only a second marriage or getting another woman into your life will help. Hema ne shuru kiya tha university ka role puchne ka. I think a university like Manu can play a very big role in creating an oasis which is different from what we are seeing in the outside world. Ab ye jo sexual harassment of workplace act hai, humne kaafi law aur kanoon ko rightfully so bura kaha hai, lekin iske tehet jo ICC ya internal complaints committee honi hoti hai, usme na to hume law ki matlab na to hume lawyer ki zarurat hai, na advocate ki, na kabhi court kacheri jane ki zarurat hai. The internal complaints committee has the rights of a civil court. So without any lawyer present, you don't even have to go to a police station. Kyunki is law ka, and I have been studying this law for the last, I mean, jab ye bani nahi thi, Vishakha guidelines ke daur se hum kaam kar rahe hain, wo Bhavari Devi wagaira case mein. To is law ki yahi khasiyat, is kanoon, is act ki yahi khasiyat hai, ki apne mein hi se, aap char paanch intelligent, gender just, सेंसिटिव स्ट्रॉन्ग लोगों को चुनिए. एक एक्सटर्नल मेंबर जो कि स्ट्रॉन्ग और इस मामले में एक्सपर्ट है, जिसने यू नो कम से कम 100-150 केसेस हैंडल किए हैं, उसको उसमें प्राइमरी इन्वेस्टिगेशन की है. एक आप बाहर से एक्सटर्नल मेंबर लाइए और आपस में ही बैठ के ये सारे केसेस रिजॉल्व करिए. And clean up your environment, clean up your ecosystem. लेकिन नहीं, उसमें भी हम भरेंगे तो ऐसे लोग जो ज़्यादा बोल नहीं पाएंगे, हम ICC को पावर नहीं देंगे, हम strong women को लाने से डरेंगे क्योंकि ओहो वो ज़्यादा बोलेगी, cooperate नहीं करेगी, right? हम student representation नहीं रखेंगे उसमें. तो ये हमें एक फोरम, एक प्लेटफॉर्म दिया है जो बिना कोर्ट कचेरी, बिना एडवोकेट और उनके दकिया लूसी गलत सलत जैसे भी उनकी जो सोच है, जो डॉक्टर पूर्णिमा मित ने हमें बताई, वो जिस तरह की काउंसलिंग करते हैं. एक तो ये लव काउंसलिंग है, तो इतना खूबसूरत लव, लेकिन उसको हमने क्या बना दिया है. काउंसलिंग के नाम पे हम क्या क्या वाहियात चीजें करते हैं कि कंप्लेन मत करो, बदनामी तुम्हारी ही होगी. अरे बदतमीजी कोई प्रोफेसर कर रहा है तो बदनामी उसकी कैसे होगी, राइट? तो जो हमें चीजें दी गई हैं आउटसाइड ऑफ कोर्ट, आउटसाइड ऑफ पुलिस, कोर्ट पुलिस कचहरी को बुरा कहने में तो हम अव्वल है, लेकिन अपने आप को भी तो बुरा कहिए. जब आपको राइट्स मिले हैं कुछ ढंग से करने की, और जिन लोगों ने आईसीसी बनाई हैं, और मैं कम से कम 15 आईसीसी की एक्सटर्नल मेंबर हूं जिन्होंने सच्चे दिल से कॉन्शियंशियसली एक आईसीसी बनाई है, वो सिर्फ इलीट्स के लिए नहीं लड़ रहे, वो जैनिटर्स के लिए जो झाड़ू पोछा लगाती हैं औरतें उनके दफ्तरों में, वो उनकी बात भी, उनके केसेस भी ले रहे हैं, राइट? वहां से भी हम रिप्रेजेंटेशन रख रहे हैं, एक रिप्रेजेंटेशन हम रख रहे हैं ऑफ आर सपोर्ट स्टाफ, राइट? तो अगर हम कोई चीज करना ही नहीं चाहें तो उसके लिए 1000 रीजंस हैं ना करने के, और कुछ करना चाहें सच्चे दिल से तो हम कोई मुश्किल चीज में भी, किसी कॉम्प्लेक्स चीज में को भी हम सिंप्लीफाई करके कर सकते हैं. बात हम ही पे वापस आती है. तो सबसे पहले आपने अपनी जो ये वंडरफुल यूनिवर्सिटी है, कितना लाजवाब कैंपस है, इसको सेफ बनाने में हमने क्या कदम लिए हैं. हर यूनिवर्सिटी को, हर कॉलेज को
सबसे पहले अपने आप से ये सवाल पूछना चाहिए और फिर जाके पुलिस और बाकी लोगों की बुराई करनी चाहिए. सबसे पहले अपने गिरेबान में झांकना चाहिए हमें. आई थिंक बहुत बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी एक पॉइंट आसिया आपने यहाँ पे बोला है कि जब हम विक्टिम्स की बात करते हैं और जब हम उनकी स्टोरीज़ की बाहर आने की बात करते हैं, अक्सर हम वो प्लेटफॉर्म ही क्रिएट नहीं कर पाते हैं कि वो अपनी बात कह सके. एंड यूनिवर्सिटीज़ में या एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में ख़ास तौर पर अगर ऐसे प्लेटफॉर्म्स क्रिएट नहीं किए जा रहे हैं तो आप उन लोगों की वॉइस को दबा रहे हो जो सबसे ज़्यादा पावरफुल वॉइसेस आगे जाके बन सकती हैं, जो कल्चर को चेंज कर सकती हैं, सोसाइटी में बदलाव ला सकती हैं. सो क्या हम वैसा एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहे हैं? और क्योंकि हम आज यहाँ मनु में बैठ के बात कर रहे हैं, यहाँ इतने सारे युवा हमारे साथ हैं, बहुत ज़रूरी है कि हर इंसान यहाँ जो बैठा हुआ है इस बात के बारे में सोचे कि किस तरह से हम वो एनवायरनमेंट क्रिएट करने में क्या कॉन्ट्रीब्यूशन दे रहे हैं. और ख़ास तौर पे क्योंकि हम रूबरू में हम बहुत ज़्यादा यूथ की आवाज़ को बहुत ज़्यादा तवज्जो देते हैं, बहुत इम्पोर्टेंस देते हैं, क्योंकि अगर हम यही एक दौर है एक इंसान की ज़िंदगी में जब वो अपने आसपास के एनवायरनमेंट को समझ सकता है और बदलाव की शुरुआत कर सकता है. सो जो इतना हमने जो कॉन्वर्जेशन किया है जेंडर के ऊपर, पब्लिक स्पेसिस के ऊपर, सेफ्टी के ऊपर और बदलाव की ज़रूरत के ऊपर, सो दोनों नज़रिए से बहुत ज़रूरी है कि हम पॉलिसीज़ को भी समझें, उनको भी स्ट्रेंथन करें और ICC जैसे छोटे छोटे यू नो प्लेटफॉर्म्स होते हैं जो इस तरह के बदलाव को प्रमोट कर सकते हैं. मतलब लॉ और कोर्ट तो बहुत ही दूर की बात है, पर क्या हम अपने लेवल पे वो बदलाव की शुरुआत कर सकते हैं? और दूसरा जो पॉलिसी के अलावा जो दूसरा बदलाव है, जो माइंडसेट चेंज या सोशल चेंज की जो बात करते हैं कि किस तरह से यूथ के लिए वो प्लेटफॉर्म ज़्यादा से ज़्यादा क्रिएट किया जाता है कि वो सवाल कर सके इन चीज़ों को लेकर और इन चीज़ों को समझने की कोशिश कर सके. एंड आई थिंक आज का जो कॉन्वर्जेशन हुआ है ये एक बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट प्लेटफॉर्म रहा है. शाहिदा मैम, आई वुड रियली लाइक टू थैंक यू.